क्या आपको मालूम है कि पृथ्वी पर सबसे पहले बारिश कब हुई थी? चलो जानते हैं। आज से लगभग 4 अरब साल पहले हमारी पृथ्वी का जन्म हुआ था। जन्म के बाद बहुत सारे उल्का पिंड पृथ्वी से टकरा रहे थे और उन्हीं उल्का पिंडों में से किसी में पानी था और यही पानी जाकर चट्टानों के अंदर समा गए और समय के साथ पृथ्वी पर ज्वालामुखी फटने लगे। ज्वालामुखी के गर्मी के कारण चट्टानों में जमा पानी वाष्प के रूप में पृथ्वी के एटमॉस्फेयर में जाकर जमा हो गया और कुछ समय बाद जब पृथ्वी ठंडा हुआ तब बादलों में जमा वाष्प का पानी धरती पर बरसने लगा और यह बारिश 1 या 2 दिन नहीं बल्कि 10 लाख सालों तक चलती रही, जिसकी वजह से महासागरों का निर्माण हुआ। और ऐसे ही अमेजिंग नॉलेज के लिए द अमेजिंग नॉलेज को सब्सक्राइब